तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप इन्फिनिक्स स्मार्ट 8 एचडी का आवाज़ बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एक सेटिंग मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका इन्फिनिक्स स्मार्ट 8 एचडी फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसे और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप इन्फिनिक्स स्मार्ट 8 एचडी के आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको आने पर फ़ोन के सेटिंग में आने बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद मीडिया वॉल्यूम को फुल कर देना है, इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही बढ़ जाता है। अब आपको बैक आना है, यहाँ पर ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। अब आपको मोनो ऑडियो पर क्लिक कर देना है। यहाँ पाने के बाद आपको मोनो ऑडियो, यह बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है आपके इन्फिनिक्स स्मार्ट 8 का। यह सेटिंग आपके फ़ोन में डिसेबल होता है तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका साउंड बहुत ही इन्हेंस हो जाएगा। अब आपको माई फ़ोन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे आना है, बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा। अब आपको नीचे आना है, नीचे आने के बाद आपको सिस्टम पर क्लिक करना है। उसके बाद डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आपको डेवलपर ऑप्शन में नीचे आना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ आपके इन्फिनिक्स स्मार्ट 8 एचडी फ़ोन का। यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन के आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है, लेकिन यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है। तो इस सेटिंग को भी आपको क्या करना है, इनेबल कर देना है। इस सेटिंग को जब आप ऑन कर देंगे तो आपका साउंड 10 गुना बढ़ जाएगा। आपका स्पीकर फटा हो, चाहे आपके साउंड से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, सब ठीक हो जाएगा। आपका नया जैसे फ़ोन खरीदे होंगे उस तरह से आपका आवाज़ आने लगेगा। तो यही आपको 3 सेटिंग करना है, उसके बाद आपका इन्फिनिक्स स्मार्ट 8 एचडी का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।